हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको बताने वाली हूँ सूखी और कफ वाली खांसी का सफल घरेलू उपचार। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। खांसी एक भयानक रोग है। अगर खांसी का समय रहते इलाज नहीं हो पाता तो ये भयंकर रोग बन जाता है। बहुत कड़े परहेज करने पर खांसी से आराम मिलता है। इससे गले की जलन, गले की नली की खराबी, सर्दी, जुकाम आदि रोगों में खांसी होती है। खांसी कुछ दिन लगातार रहने पर अनेक रोगों को उत्पन्न करती है। खांसी के कारण पहला ये निमोनिया, सूखी नली की सूजन या आंतरिक ज्वर के कारण भी खांसी हो सकती है। 2. चिलगोजे, अखरोट, बादाम और पिस्ता आदि के खाने के तुरंत बाद ऊपर से पानी पीने से खांसी होती है। 3. ठंडे मौसम में ठंडी वायु के कारण ठंडी वस्तुओं का सेवन करने से खांसी होती है। 4. घी या तेल से बने खाद्य पदार्थों के सेवन के तुरंत बाद पानी पीने से खांसी होती है। 5. सर्दी के मौसम में नंगे पैर घूमने, बारिश में भीगने, अधिक देर तक पानी में रहने के कारण और गीले वस्त्र पहनने के कारण भी खांसी होती है। खांसी के प्रकार। पहला, सूखी खांसी। सूखी खांसी में बहुत ज्यादा बल लगाने पर थोड़ी मात्रा में कच्चा थूक निकलता है। ये शुरुआती खांसी होती है। 2. कफ वाली खांसी। सूखी खांसी जब लंबे समय तक ठहर जाती है तो थोड़ा सा खांसने पर भी अधिक मात्रा में बलगम निकलता है, तो ये कफ वाली खांसी बन जाती है। खांसी की चिकित्सा। जिस कारण खांसी पैदा हुई है उसकी तरफ ख्याल करके ही चिकित्सा करनी चाहिए। पहला, सुहागे का लावा या फिटकरी का लावा 250 मिलीग्राम में 125 मिलीग्राम अदरक भस्म मिलाकर चाटने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। 2. हल्दी के 2 ग्राम चूर्ण में थोड़ी सी मात्रा में सेंधा नमक मिलाकर ऊपर से पानी पीने से खांसी में आराम मिलता है। 3. बांस का रस, अदरक का रस आदि को मिलाकर उसमें शहद मिलाकर कुछ समय तक सेवन करने से भी खांसी में आराम मिलता है। 4. 3 से 4 लौंग को पीसकर शहद के साथ एक दिन में मात्र 3 से 4 बार चुटकी भर चाटने पर खांसी में आराम मिलता है। 5. छोटे कटेरी के फूलों को 2 से 3 ग्राम केसर के साथ पीसकर शहद के साथ लेने से खांसी में आराम मिलता है। 6. सुहागे का फूल और मुलहठी को अच्छी तरह कूट पीसकर कपड़ा छानकर मैदे की तरह बारीक चूर्ण बना ले। इनको बराबर मात्रा में मिलाकर किसी बोतल में डालकर दिन में 2 बार सेवन करने से खांसी में आराम मिलता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक व सब्सक्राइब जरूर कर लें। थैंक यू।